जनाब असें बैंकर चाहिए बॉर्डर पे रहने वाले हैं गोलाबारी जिला होनी ते बहुत असें खस्ताली होनी इतनी ते असें बैंकर जरूरी चाहिए जे एक एक बैंकर चाहिए आया असें गोलाबारी बहुत बॉर्डर विच हो रही है जेड़े तुसा दिते ते कोई बैंकर नहीं इधर और परे चले गए ते बॉर्डर एरिया बॉर्डर एरिया बैंकर चाहिए असें कोई बैंकर नहीं दिता हुआ जिला गोलाबारी है कड़ी कवराई दुनिया की 700 बच्चियों का डर पैदा हो जाना बच्चे कहाँ जान और अटैक होने तो बच्चे मार चले फिर दुनिया पर कोई दारो मदार इधर कुछ नहीं है बैंकर चाहिए बहुत जरूरी बैंकर चाहिए बच्चे कड़े बस खड़ा सर फराज अहमद मेरी गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट है कि जितने भी बॉर्डर एरिया के जितने भी लोग हैं खासकर बलनोई गानी बलनोई दबड़ाज ये हो गया बसोनी बालाकोट हो गया जितने भी सेक्टर के बॉर्डर एरिया के जितने भी बंकर इससे पहले बने हैं उनकी खस्ता हालत है पानी से भरे हुए हैं बिजली उनमें फिटिंग नहीं है बाथरूम नहीं चल रहे हैं लोग आवाम बलनोई तकरीबन आवाम जो है दरबदर है इस वक्त माहौल की वजह से माहौल ख़राब होने की वजह से आवाम दरबदर है। तो मेरी गवर्नमेंट से अपील है मेरी रिक्वेस्ट है जो नए बैंकर तामीर करने हैं उनको साफ शफाफ तरीके से बनाया जाए। जिस तरीके से ये पहले बंकर हैं ये रहने के काबिल नहीं है। इनमें तो मैं तो ये कहूँगा कि इनमें से कोई जानवर अंदर रखने के लिए ये भी उस लायक भी नहीं है। इतने पूरे पानी से भरे हुए और इसमें जो मटेरियल लगाया गया है बिल्कुल इसमें सिर्फ रेत और बजरी लगाई गई। क्या इसमें लोग सेफ रह सकते हैं? मेरी गवर्नमेंट से यही अपील है। मैं सरकार से यही कहूँगा कि जल्द अज जल्द ये बंकर दिए जाएं और ये बंकरों का जिनको टेंडर होगा और ये फौरी तौर पर बंकर बनने चाहिए लोग, क्योंकि इस वक्त आवाम में जो है ये डर का माहौल पैदा हुआ है। वो लोग अपने घर छोड़कर दूर दराज एरिया में जाते हैं, दूर दराज जहाँ पे शेलिंग गोलाबारी से बचने के लिए, और उनके घर में लाखों रुपए की चोरी, लाखों रुपए जो है चोरों ने हड़प कर लिया है। मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि जितने भी जल्दी बंकर बनाए जाए और भी जितने भी बंकर हैं ये जो इन लिस्ट तैयार होगी हैं जल्दी इनका पैसा सैंक्शन होना चाहिए और आवाम को ये बंकर बहुत जल्दी, आवाम के ये जो बंकर हैं बहुत जल्दी तामीर होने चाहिए।